अगर मैं कहूँ कि आप दुनिया के सबसे अच्छे डॉक्टर हैं और आपका किचन दुनिया का सबसे बड़ा मेडिकल सेंटर है, तो इसमें कोई दो राय नहीं होगी। चलिए जानते हैं कैसे। आप सभी जानते हैं कि बदलते मौसम में सर्दी जुकाम होना आम बात है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपकी रसोई में ही एक ऐसा रामबाण उपाय है जो कफ और गले की खराश को बिल्कुल ठीक कर सकता है। जी, मैं बात कर रही हूँ दालचीनी और शहद की, जो कि आपके किचन में जरूर मौजूद होगा। शहद और दालचीनी का मिश्रण सर्दी खांसी और गले की खराश के लिए एक बहुत ही असरदार और प्राचीन आयुर्वेदिक घरेलू उपाय है। यह गले की सूजन कम करता है, आपके कफ को निकालता है और बंद नाक खोलने में मदद करता है। हालांकि यह सर्दी का आपका पूर्ण इलाज नहीं होता है, लेकिन जब आपको सर्दी होती है, खांसी होती है, तो बहुत हद तक आपको इससे राहत मिल जाता है। और अक्सर ये अगर आप नियमित रूप से 2-3 दिन लेते हैं, तो आपकी सर्दी खांसी ठीक भी हो जाता है। अब जानेंगे कि क्यों आखिर सर्दी जुकाम में ये असरदार है। अगर आप शहद को लें, तो शहद गले की खराश और खांसी को शांत करने में मदद करता है, क्योंकि इसमें जीवाणुरोधी गुण होते हैं जो आपके गले की खराश को और संक्रमण को कम करते हैं। दालचीनी आपके जो रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, श्वसन मार्ग, उसको साफ करने और बंद नाक को खोलने में मदद करती है। जब इन दोनों का मेल होता है, तो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को काफी हद तक बढ़ावा मिलता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि इसका उपयोग कैसे करना है। तो सबसे पहले जो उपयोग मैं बताऊंगी, 3-4 उपयोग बताऊंगी। उसमें पहला उपयोग होगा कि गर्म पानी के साथ आपको इसे लेना है। 1 कप गर्म पानी में आधा चम्मच दालचीनी पाउडर और 1 बड़ा चम्मच शहद मिलाकर दिन में 1-2 बार आपको इसे चाय की तरह पीना है। आप इसका सीधे सेवन भी कर सकते हैं। इसके लिए 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर को 1 चम्मच शहद में मिलाकर सुबह शाम आपको चाटना है। लेकिन ध्यान रखें कि जब चाटते हैं तो तुरंत आपको पानी नहीं पीना है। आप इसे चाय या दूध में भी मिला करके ले सकते हैं। ठीक है। इसी के साथ हम थोड़ा ये बात भी कर लें कि कब और क्या सावधानी बरतना है आपको लेने में। कभी भी 1 साल से छोटे बच्चे को अगर सर्दी खांसी होती है, तो आप ये नुस्खा उस पर नहीं आजमाएंगे। अगर आप मधुमेह के रोगी हैं, तो इसका सेवन भी आपको सीमित मात्रा में करना है। जरूरत से ज्यादा सेवन इसका नॉर्मल कंडीशन में भी नहीं करना है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर जरूरत से ज्यादा किसी चीज को हम यूज कर लें, तो वो भी हमें नुकसान पहुंचा सकता है। और अगर शहद से आपको एलर्जी है, तो भी आप शहद ना लें। तो ये जानकारी थी आपके लिए। आपके किचन से आपको खुद ही डॉक्टर बनना है और अपने आप को ठीक करना है। नमस्कार।